एक बार फिर से आप लोगों का अपने इस चैनल पे स्वागत करता हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मेनली इंतजार की घड़ी खत्म हो गई, क्योंकि हम लोग इससे पिछले क्लास में हार्डवेयर सब जितने भी चीज पढ़ रहे थे, हार्डवेयर में हम लोग देखा कि इनपुट, उसमें देखा इनपुट सारे चीज को मैं बताया, क्लियर किया। उसका इनपुट बताने के बाद मैंने सीपीयू भी बताया, और सीपीयू बताने के बाद जो सबका इंतजार था कि आउटपुट कब होगा, तो आज की क्लास में फाइनली आउटपुट ही मैं बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि आउटपुट डिवाइस जो है वो भी दो तरह के होते हैं। आउटपुट डिवाइस होते हैं, एक होते इसेंशियल होते हैं, एक होते नॉन इसेंशियल। जैसे कि हम लोग ने इनपुट में देखा कि एक इसेंशियल था, एक नॉन इसेंशियल था। इसेंशियल आउटपुट डिवाइस में इसेंशियल कौन सा आ जाएगा, तो मॉनिटर आ जाएगा, जो बहुत इसेंशियल है। लेकिन मॉनिटर कैसा डिवाइस होगा, वो आउटपुट में होगा। फिर नॉन इसेंशियल में बहुत सारे आ जाते हैं, जैसे स्पीकर होता है, आपका प्रिंटर हो जाता है, ये सब क्या है, नॉन इसेंशियल में। तो फ्रेंड्स, मैं ज्यादा टाइम नहीं लेते हुए मैं अब अगले टॉपिक पे आता हूं और देखता हूं क्या आउटपुट क्या है। तो चलिए देखते हैं। हम लोग देखते हैं कि आउटपुट डिवाइस है। आउटपुट डिवाइस में दो तरह के हम लोग इसमें डिवाइड किए, एक सॉफ्ट कॉपी होता है, एक हार्ड कॉपी होता है। तो सॉफ्ट कॉपी में क्या होता है, मॉनिटर को हम लोग लिए हैं, और हार्ड कॉपी में हम लोग प्रिंटर और प्लॉटर लिए हैं। तो हम लोग आज मेनली देखेंगे कि सॉफ्ट कॉपी क्या होता है। सॉफ्ट कॉपी में जो मॉनिटर रखे हैं, उस मॉनिटर के बारे में हम लोग आज जानेंगे। तो इसमें सबसे पहले ये जानेंगे कि मॉनिटर जो होता है, तो मॉनिटर किस तरह का होता है, मतलब मॉनिटर के टाइप्स क्या है, मॉनिटर कैसे काम करता है, कैसे कैसे उसके इन्वेंशन हुआ। तो आज हम लोग उस चीज को भी देखते हैं। तो मॉनिटर में सबसे पहले जो आता है वो है मोनोक्रोम मॉनिटर होता है। जो सबसे पहला हम लोग के सामने मॉनिटर आया था, वो हम लोग का क्या था, मोनोक्रोम मॉनिटर होता है। मोनोक्रोम मॉनिटर को आप लोग नहीं समझ पा रहे होंगे, तो मैं आपको बताता हूँ कि आप लोगों ने ब्लैक एंड व्हाइट देखा होगा टीवी, जो पहले चलते थे। तो उस समय क्या होता था, क्या जो भी चल रहा है तो उसमें दो ही कलर सपोर्ट होता था। मेनली जो होता था, एक ग्रीन सपोर्ट करता था और एक ब्लैक सपोर्ट करता था। उसी में एक व्हाइट भी सपोर्ट करता था, हम लोग उसको ब्लैक एंड व्हाइट टीवी बोलते थे। तो उसी को हम लोग मोनोक्रोम टीवी बोलते थे। अगला आता है कलर मॉनिटर। जब मोनोक्रोम मॉनिटर के बाद इन्वेंशन हुआ, तो हमारे पास क्या है, कलर मॉनिटर है। अब इसमें क्या होता है कि सारे चीज जो है, जैसे आपके पास नेचुरल होते थे, वो सारे नेचुरल दिखाई देने लगे कलर मॉनिटर आने के बाद। आगे फिर देखते हैं कलर मॉनिटर में फिर क्या हुआ कि सबसे पहला जो कलर मॉनिटर हमारे पास आया था, वो आया था सीआरटी। सीआरटी का पूरा नाम होता है कैथोड रे ट्यूब। सीआरटी का पूरा नाम होता है कैथोड रे ट्यूब। इसको याद रखेंगे, छोटे छोटे चीज जितने हैं ना, उसको याद रखेंगे कि सीआरटी का पूरा नाम कैथोड रे ट्यूब होता है। अब फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये जो होता था, ये किस तरह का होता था। तो कैथोड रे ट्यूब जो होता था, पहला जो सीआरटी हमारे पास है, तो मान लीजिए ये आपके पास टीवी रहता था। तो यहाँ पे टीवी रहने के बाद यहाँ पे एक ट्यूब रहता था। ये ट्यूब क्या रहता था ना, कि इस तरह से फोकस करते थे, और तब हमारे पास क्या होता था कि डिस्प्ले पे कोई चीज दिखाई देता था। तो यहाँ पे जो ट्यूब रहता था, इसीलिए ये कैथोड रे, और ये हमारे आंख के लिए हानिकारक भी था। मान लीजिए बहुत लॉन्ग टाइम से हम लोग कंप्यूटर पे वर्क करते थे, तो हम लोग के आंख पे असर पड़ता था, और ये क्या होता था कि बहुत ज्यादा पावर कंज्यूम करता था, जिसके कारण क्या हुआ कि इस पे इन्वेंशन किया गया, और सेकंड हम लोग के पास क्या आया, एलसीडी आया। एलसीडी का पूरा नाम है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। एलसीडी का पूरा नाम लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। अब फ्रेंड्स, इसका क्या हो गया बनावट कि ये मान लीजिए आपके पास एलसीडी है, ये एलसीडी का आपको दिख रहा है। अब इसमें क्या होता है कि इसके ऊपर एक लेयर लगा रहता है, इसके ऊपर इस तरह से लेयर लगा रहता है, और इसमें लिक्विड भरा होता है। इसमें पूरे में लिक्विड, आपका एक पतला लेयर में लिक्विड भरा रहता है, और इस पे इधर से भी लाइट हम लोग मारते हैं, और इधर से भी एलईडी लाइट होता है। ये जो लाइट होता है, तो वो लिक्विड जो होता है, वो क्या होता है कि उस रोशनी जो आ रही है, उसको रोकने में मदद करता है, यानी रेजिस्टेंस का काम करता है, जिसके कारण क्या हुआ कि हम लॉन्ग टाइम भी बैठ करके काम कर सकते थे। तो कब हुआ, जब लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले हमारे सामने आया तब। आगे हम लोग आते हैं एलईडी।
अब इसमें भी क्या हुआ कि इसमें कुछ बिजली कंज्यूम उतना ही लेता था, तब हम लोग के सामने क्या है, एलईडी आ गया। अब एलईडी आने से क्या हो गया कि इससे बिजली कंज्यूम जो बहुत ज्यादा हो रहा था एलसीडी में, तो बिजली कंज्यूम कम होने लगा, और ये भी क्या हुआ, हमारे आंख के लिए और ज्यादा आरामदायक होने लगा। तो इस पे भी क्या होता है, हम ज्यादा देर काम कर सकते हैं, हमें कोई नुकसान नहीं होता था। तो ये हुआ एलईडी। आगे आता था टीएफटी, थिन फिल्म ट्रांजिस्टर इसको बोलते हैं हम लोग। टीएफटी का पूरा नाम हुआ थिन फिल्म ट्रांजिस्टर। ये भी उसी टाइप का हुआ कि हम लोग मोबाइल में यूज करने लगे। जो पुराने सब फोन में देखते थे, जो हमारे पास नोकिया का सेलफोन सब आता था, उसमें थिन फिल्म ट्रांजिस्टर ही यूज किया जाता था। तो फ्रेंड्स, ये थे कुछ मॉनिटर्स के टाइप्स थे, मॉनिटर्स कैसे कैसे इन्वेंशन किया गया, कैसे कैसे हमारे पास आया, तो वो सारा चीज आपको बताया। अब फ्रेंड्स रहा कि क्वेश्चंस एग्जाम में किस तरह से आपसे पूछे जाएंगे। अगर मैं मॉनिटर्स के बारे में, तो मॉनिटर्स कैसे, तो आपसे पूछे जाएंगे कि बताइए मोनोक्रोम मॉनिटर जो होता है, वो आपसे बोले जाएंगे कि मोनोक्रोम मॉनिटर किसको बोलते हैं, तो वहां पे लिख देंगे ब्लैक एंड व्हाइट, कलर लिख देंगे। तो इस टाइप से जब भी लिख देंगे, एक वीडियो भी बोलते हैं उसको, विजुअल डिस्प्ले यूनिट बोलते हैं, तो इसको भी याद रखेंगे। विजुअल डिस्प्ले यूनिट किसको बोलते हैं, मॉनिटर को ही दूसरी भाषा में विजुअल डिस्प्ले यूनिट है, क्योंकि उसमें पिक्चर दिखाई देता है, इसलिए उसको विजुअल डिस्प्ले यूनिट बोलते हैं। तो सारी चीजों क्लियर रखेंगे। तो वहां पे आपको जो जवाब देना है क्या, कि ब्लैक एंड व्हाइट देंगे। अब आपसे पूछा जाएगा बताइए एलईडी का पूरा नाम क्या हो गया। ज्यादातर मॉनिटर्स में आपसे ये सब पूछेंगे, या फिर आपसे बोल देंगे कि सॉफ्ट कॉपी क्या होता है। तो अब सॉफ्ट कॉपी में आप पहले भी बताया था छोटा सा, लेकिन आज मैं आपको डिटेल्स कर देता हूँ कि सॉफ्ट कॉपी जो उसको बोलते हैं हम लोग, कि जिसमें मान लीजिए हम लोग कोई वर्क कर रहे हैं, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे काम कर रहे हैं, या फिर मान लीजिए किसी ये नोटपैड में हम लोग काम कर रहे हैं, तो कोई चीज अगर गलत हो जाता है वर्ड, तो हम लोग उसको क्या करते हैं, एडिट कर सकते हैं, उसको डिलीट कर सकते हैं, उसको सुधार सकते हैं। तो इसीलिए इसको सॉफ्ट कॉपी बोलते हैं। लेकिन वहीं पर अगर हार्ड कॉपी की बात करें, जहां प्रिंटर की होता है, तो आप एक बार जो भी चीज लिखते हैं और प्रिंट कर देते हैं, क्या आप उसको कभी भी एडिट कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते, इसलिए उसको हार्ड कॉपी बोलते हैं। तो आशा करते हैं फ्रेंड्स आज का हमारा क्लास आपको बहुत अच्छा लगा होगा। क्लास ज्यादा बड़ा हो रहा है, तो मैं ज्यादा टाइम नहीं लेते हुए मैं आज की क्लास बस यहीं तक रहने देता हूँ। मिलते हैं आपने नेक्स्ट क्लास में। अगर किसी भी तरह का कोई दिक्कत हो, तो आप हमें इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।